मे आई कम इन मैम? इन, तुम्हें पता नहीं स्कूल का टाइम क्या है? फिर भी लेट। कितनी बार तुम्हें बोला है लेट मत आया करो। सॉरी मैं, आगे से ऐसा नहीं होगा। बैठने दो क्लास में, बैठने दो। ओके, आगे से मत लेट आना। बैठ जाओ और पढ़ने लगो, अपना काम करने लगो।